ऐसे ही मारता और डस्टू लगावा ले रे कैसे करना है? फाइट दबाना क्या? सीटी ओ बहन चो। अबे तुम टेरिस पे अबे गो किया दी। ओ हीरो कमांडर बैलेंस कैसे? सैंडी के साथ नहीं रहना। रैंडी रैंडी अब तुम्हारी मार तू काय में जा रहा है तो सिटी में तो मैं टीम में आऊंगा बहन चो। एक गांड पे गोली दूंगा। B42 7 वॉट है। एक तू ही तो है। 4-3 एक साइड है उसके। देखो एक गोली में मारूंगा तुम्हारी गांड सूज जाएगी। ये अरे गांड सुझा दी। उल्टा हो गया माचो कमांडो बहन के लैंड। ये पीछे कौन आया है? ये जाट सा है कौन जाग रहा है? अरे हीरो ने भी माचो दी। एडम ईव के पास जाते हुए मार्क अपनी अंगड़ाइयाँ लेते हुए माँ चुदी मार की। बैटमैन झांके नीचे 2 लंड दिखे। सैंडी हीरो छोड़ दिए बहन के लंड। तू मादर चौथ भूल गया था। भोसड़ी के मर जाएंगे अब। ए गोकू बैटमैन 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 अपनी आर्खम सिटी को बचाते हुए सॉरी गॉथम सिटी। एक्समैन सपोर्ट करते हुए। अरे मार चुक गई एक्समैन की। बैटमैन कहाँ है? मैं बैटमैन समझ के मार जाता हूँ। अरे बैटमैन मार चोद देगा सबकी। हीरो की सर में लंड फेंक के दिया। कहाँ हो तुम? हाँ बस वही सर से आएगा। ओ बहन की चूत सैंडी की भी गांड में 2 गोली। सैंडी गोकू है क्या? अबे तुम 4 लोग हो, हीरो भी है। धुआं धुआं ओ चला। सैंडी वहीं पे खड़े रहे। सैंडी वहीं खड़े हुए। चलो कनेक्ट कर दें। धुआं दिल्ली बना देंगे बैंचो। ये क्या दिखा रहा है? 62 फ्रेम्स पर सेकंड। हाँ? अरे ऐसे शो होता है। फ्रेम्स पर सेकंड होता है। बहुत बड़े। क्या लेना है ये बताओ? टेरेस। कुछ भी लेना टेरेस ले लेंगे। practice कर रहे हैं। गांड मरा लेंगे बैंचो। B42 B63 B63 B64 B14 B66। आओ बहन की चूत तुम्हारी सबकी माँ। टीम बराबरी नहीं कर पाओगे कभी। टेंशन में अकेले बराबरी संभालो। बड़ी यूज मत किया करो। अरे माँ चोदी हीरो की गांड पाड़ी। कौन मारा है मेरे ऊपर? माँ चोदी कमांडो ने पीछे से। पिस्टल वाले कौन है? ये रे पिस्टल वाली यही लग रहे हैं लड़के। अबे यार आधे रिफ्रेशमेंट था। मादर चोद 2-2 आ गए। जिहादी को मार गए। गोकू बहन के लौड़े। तेरी माँ की चूचियों की फैक्ट्री। ये वेन की माँ चोद दो। सुन वो भी नहीं देख रहा ना गोकू उसको। के भोसड़े। गोकू के भोसड़ों की कहानी। अभी ये खत्म हो गया गेम। प्रशांत वगैरह आ रहे हैं। गोकू की जुबानी। आओ जिंदा रहो। पिस्टल पे ही है ना आओ वो। आओ सर फोड़ते हैं। भाई तुम्हारे लिए पिस्टल अरे है, पहले बच बोलते गए। रहो। भाई मेरे पास बची एक मादर चोद तो भाई मेरे है। पास भी नहीं बचा। अरे धुआं धुआं हो गया। धुआं दिल्ली बन गया बैंचो। चेक। एक्समैन को चाय मरवाएगी। मर गया क्या? भाई कोई खाने का आइटम पीने का आइटम आ जाता है लौंडे मर जाते हैं। सैंडी कहाँ है? सैंडी बैटमैन खुद मिल गया। कौन बचा है? जो भी हम मार देंगे। जो भी हम मार देंगे। अरे बहन की चूत आ गए। देखो तुम कैसे मरोगे लौंडो। अरे माँ चोद दी। कमांडो उधर ही है तीनों लौंडो। मार दे चुरी कहाँ से मारा बे? भाई सेंटर माँ चोद देगा एक एक की धर के। हीरो माँ चलवाने जा रहे हैं। हीरो सबको साथ लेके। नहीं मार के आहा चलो भाई वो सब झुंड में है। चलो गांड मारते हैं। कितने बाकी है? 3। टक मार। आहा बाप रे हीरो 1 2 3 लौंडों को लेके चला और एक लौंडा यहाँ पे बैठा हुआ है। कितने लोग हैं बे? तो है साथ में। कैल्विन हैरिस की बस एंडी मादर चोद। नहीं रे मैं ऐसे नहीं खड़ा हूँ। गेट के आगे देख मैं भोसड़ी। अंदर आया। देख मैं अंदर आया। लंदन अंदर आया तू। मादर चोद देख।
सामने मारो। तेरे सामने मारूंगा उसको। दिखा दिखा कोई तो था बहन का लैंड। अरे ये मादर चोद बहन के लैंड ले बॉम्ब ले गांड में ले उड़ता बॉम्ब गांड में ले। सीटी मारे जा यहाँ रहे से हैं। तो कोई नहीं है मादर चोद। अरे ये भोसड़ी का फिर देखा तेरी माँ की चुतर आ गांड अरे पे गोली हीरो की यार बहन की ले भोसड़ी के बॉम्ब मादर चोद ले माँ चोदी ये तो माँ चोदी हर जगह से। बहन का लैंड खोल के ऑफिस लगाओ मादर चोद कहीं गापटी कहीं माचली कहीं मामला डिसमिस ऑफिस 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 ये ऑफिस लो ऑफिस ऑफिस अरे मादर चोद कुछ नहीं आ रहा इसमें तो ये लोगे फिराने से क्या है बकचोदिया देखा नहीं था अरे बहन की चोद कर दी तुमने। बैठ जा देखो ही ना डिस्कनेक्ट अब किया है बहन के लैंड ने। बोला मजेदार तो तब था ना अपना बिना जब मैं बहन चो हमें कनेक्ट करवा बताओ दिया क्या लेना है मुझे मुंह में लेना है तुम्हें। बताओ जल्दी जल्दी अगर बकचोदी थोड़ी भी ठीक लगी तो लाइक करो, सब्सक्राइब करो और शेयर करो। आजा मादर चोद। आ गया वहाँ